फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से अच्छी हूँ। तो आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं और एक चैलेंजिंग वीडियो। और ये चैलेंजिंग वीडियो जो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो ये चैलेंजिंग वीडियो जो है वो है सीजिंग चैलेंज का। और इससे पहले मैं 3-4 वीडियो अपलोड कर रखा है मेरे चैनल पे सीजिंग चैलेंज का, और वो अलग अलग तरीके से मैंने किया है। सो आज भी एक अलग तरीके से करेंगे, और वो रिक्वेस्ट किए हैं एक व्यूवर्स ने। तो वो है पल्लू से करना है मुझे स्वीजिंग, तो वही मैं आज करूँगी। और बहुत सारी रिक्वेस्ट आके रखा हुआ है, तो एक एक करके मैं सारा जो रिक्वेस्ट है सब पूरा करने की कोशिश करूँगी। तो आज हम पल्लू से कर रहे हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर ये एक साड़ी का पल्लू ले लिया है, इससे करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच जाए। और साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो ये देखिए, मैं ये साड़ी का पल्लू ले लिया है, इसको फोल्ड कर लेते हैं। तो हो गया, ये देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। और अब हम ट्राई करते हैं। ओके, एक हो गया। वाह, काम किया है। मैंने सोचा नहीं था कि इतना मतलब आसानी से ये हो जाएगा। तो चलो अच्छा है, दोबारा कोशिश करते हैं। ओह माय गॉड, 2 हो गया। ओह हो, क्या बात है, बहुत ही काम करता है ये। थ्री हो गया। सो अच्छा है। फोर, बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा है और बहुत ही अच्छे से हो रहा है। मैंने सोचा नहीं था कि इससे इतना अच्छा मतलब होगा। ओह माय गॉड, तो 5 हो गया। ठीक है, ज़्यादा नहीं कर रहे, 5 हो गया। और बट ये बहुत ही मतलब अच्छे से काम करता है। अगर नेक्स्ट टाइम हम स्विचिंग चैलेंज करेंगे तो इससे भी एक स्विचिंग तो बनता है, तो इससे हम ज़रूर करेंगे। बहुत ही मतलब काम काम का चीज़ है ये। मैं इतनी देर से सोचती थी कि नोज पिन से अच्छे से होता है, बट ये जो नोज पिन में फर्स्ट टाइम जिस नोज पिन से मैंने किया था वो वाला नोज पिन मेरा कहीं गुम गया है, तो मुझे मिल नहीं रहा है। और वो उससे बहुत ही अच्छे से होता है। ये नोज पिन का जो है ये ज़्यादा अच्छे से नहीं होता है। सो बट नोज पिन से सच्ची में बहुत अच्छे से होता है। और ये वाला जो था ये भी बहुत ही मतलब काम का है। मैं अगली बार अगर ट्राई करूँगी तो इससे एक बार ज़रूर करूँगी। तो एक दिन मैं क्या करूँगी, सारे जो रिक्वेस्ट आके रखा हुआ है एक एक से मैं मतलब करती हूँ और वीडियो। तो उस दिन करूँगी मैं सारे जो रिक्वेस्ट में बोला गया था कि इससे करो उससे करो, तो हर एक चीज़ से करूँगी एक एक करके सीजिंग। ओके, वो मैं एक दिन करूँगी।
तो आज तो मैंने 5 स्टिचिंग कर लिया है इस मतलब पल्लू से। फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह आप लोग हमारे साथ बने रहे, हमें सपोर्ट करते रहे। हमें आगे जाने के लिए आप लोगों की ज़रूरत है। तो इसी तरह का वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और रिक्वेस्ट कर सकते हैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं, तो हम ज़रूर कोशिश करेंगे उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए। हाँ, थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि बहुत सारे रिक्वेस्ट आके रखा हुआ है और हम एक एक करके पूरा कर रहे हैं। तो ऐसा आप लोग मत सोचें कि आपका रिक्वेस्ट हमने नहीं रखा, ऐसा कुछ नहीं है। हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बट हम कोशिश करेंगे सबका जो रिक्वेस्ट है पूरा करने का। तो चलिए आज और ज़्यादा बकबक नहीं करते, वीडियो यहीं पे इन करते हैं। तो कल मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।